ये कविता उन लोगों के लिए है, उन जयचंद देशद्रोहियों के लिए है जो कल हुए हादसे पर खुशियां मना रहे। तो कविता कुछ इस तरह है, तुम्हारा हंसना भी कोई हंसना है, ये वो डर है जिसे तुम अपनी कायर हंसी के पीछे छुपा रहे हो। तुम किस पर हंस रहे हो? एक शेर की मौत पर जिस पर करोड़ों हिंदुस्तानियों को फक्र है। तुम उस पर हंस रहे हो जो सैकड़ों दुश्मनों पर भारी था। वो कहते रहे कि हम परमाणु शक्ति हैं, लेकिन उसकी एक हुंकार से थर थर कांपा करते थे। बताओ, तुम्हारा हंसना भी कोई हंसना है? ये वो डर है जिसे तुम अपनी कायर हंसी के पीछे छुपा रहे हो। आतंक पर प्रहार, दुश्मनों का संहार, उसके कदमों की आहट तक तुम पहचान नहीं पाए। सबूत है तुम पर किया गया सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक। दुश्मन अंदर भी है, दुश्मन देश के बाहर भी है। तुम्हारा हंसना भी कोई हंसना है? ये वो डर है जिसे तुम अपनी कायर हंसी के पीछे छुपा रहे हो। योद्धा कभी मरते नहीं, शेर कभी डरते नहीं। योद्धा कभी मरते नहीं, शेर कभी डरते नहीं। एक योद्धा हजारों योद्धाओं को तैयार करता है और एक शेर की धार से पूरा जंगल थर्राता है। तुम्हारा हंसना भी कोई हंसना है? ये वो डर है जिसे तुम अपनी कायर हंसी के पीछे छुपा रहे हो। मौत तो आनी है, एक दिन तुझे, एक दिन मुझे। वो वीर था, हंसते हंसते शहीद हुआ। घुट घुट कर जीना, डर कर मरना, ये तो कायर की निशानी है। तुम्हारा हंसना भी कोई हंसना है? ये वो डर है जिसे तुम अपनी कायर हंसी के पीछे छुपा रहे हो। देशद्रोही जयचंद गद्दार हर युग में होते हैं। किशन कन्हैया प्रभु श्री राम का ये देश, जहाँ रानी लक्ष्मीबाई, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, अब्दुल हमीद, कैप्टन विक्रम बत्रा और बिपिन रावत वही बनते हैं जिनके खून में देशभक्ति है, जज्बा है, न मौत का डर और न मरने का डर। कायर की हंसी से योद्धाओं का बाल तक बाका नहीं होता। देश पर वही मर मिटता है जो देशभक्त होता है, जिसकी रगों में माँ भारती का खून होता है। देश के लिए जीना और देश के लिए शहीद हो जाना, ये किस्मत का काम है। मौत तो गीदड़ की भी आती है, लेकिन जब शेर मरता है तो उस ऊपर वाले को भी रोना आता है। तुम्हारा हंसना भी कोई हंसना है? ये वो डर है जिसे तुम अपनी कायर हंसी के पीछे छुपा रहे हो।